Namaste. मैंने कहा नमस्ते. अकेले और उदास क्यों बैठे हो? तुम्हारी उम्र तो अपने दोस्तों के साथ उछल कूद मचाने की है बेटा. मेरा कोई दोस्त ही नहीं है. अरे कोई दोस्त नहीं है? अच्छा सुनो, मुझे दोस्त बना लोगे? मेरे साथ खेलोगे? आओ मेरी डालों पर बैठकर झूला झूलो. हवा रानी भी तुम्हारे साथ आकर खेलेगी. हवा रानी? तुम हवा रानी हो? मेरी दोस्त बनोगी? मेरे साथ खेलोगी? हवा चल रही है बेटा, जरा खिड़की तो बंद कर दे. क्या खबर लाई हवा रानी? कैसा है अपना नन्ना दोस्त? पर बैठकर झूला झूलो. झूला झूलो? मैं क्या छोटा बच्चा हूँ? ऐसा? अच्छा तो फिर तुम ही बताओ क्या खेलोगे. कंचे, बैट बॉल, पतंगे. उफ, क्या मजा आता है पतंग उड़ाने में. पर ये सब खरीदने के लिए मेरे पास पैसे ही नहीं है. पैसे तो मेरे पास भी नहीं है, पर तुम एक काम कर सकते हो. आओ मेरे ऊपर चढ़कर ये फल तोड़ लो, बाजार में बेच दो. जो पैसे मिले उनसे मनचाही चीजें खरीद लो. अरे वाह, क्या कमाल का आइडिया दिया.
बहुत खुश हूं। तुम्हारा उदास लटका हुआ चेहरा देखकर ही मैं तुम्हें पहचान गया। अब क्या हुआ मेरे प्यारे दोस्त, आखिर तुम्हें तकलीफ क्या है? तकलीफ नहीं नहीं मैं तो बहुत खुश हूँ, मुझे मनपसंद लड़की भी मिल गई है। अरे वाह, मगर फिर ये उदासी, ये आंसू? इसलिए कि मैं उसके साथ ब्याह नहीं कर सकता, उसे दुल्हन नहीं बना सकता। क्यों, आखिर क्यों? क्योंकि मेरे पास अपना कोई घर नहीं है। बस इतनी सी बात? ऊपर देखो। हाँ हाँ देखो ना, देखो ये है मेरी बाहें, अच्छी खासी मजबूत और लंबी है ना, इन्हें काट लो और अपने लिए लकड़ी का एक घर बना लो। हाँ तुम्हारा अपना घर। जुग जुग जियो, खूब फूलो फलो मेरे नन्हे दोस्तों। की तरह उदास और दुखी। दुनिया ने बहुत बुरा सलूक किया है क्या तुम्हारे साथ मेरे दोस्त? दुनिया? कैसी दुनिया? मैंने दुनिया देखी ही कहां है, मेरी दुनिया तो यही फटीचर गांव रहा है। यही पैदा हुआ, यही बड़ा हुआ और अब यही मर भी जाऊंगा। काश काश यहां से बाहर निकलकर दूर देशों में घूम सकता, शायद कहीं मेरे मन को शांति मिल जाती। मेरे दोस्त, मन की शांति बाहरी दुनिया में नहीं मिलती, उसे तो अपने मन के भीतर ही खोजना होता है, वही मिलती है वो। पर खैर अभी तो इस बोतल को फेंको और थोड़ा सो लो, कल तुम मेरा ये तना काट लेना, अपने लिए एक नाव बना लेना और दूर देशों में घूम आना, दुनिया देख आना।
एक लंबा सफर, मुश्किलों भरा, तमाम देशों में से गुजरता हुआ, मगर वो ऐसे दुखी देश थे जहां अमन चैन का नाम नहीं था, जहां पेड़ गिराए जा रहे थे, स्वार्थी लोगों के लोभ के कारण जंगल सूख रहे थे, धरती प्राणहीन होती जा रही थी। पानी बरसता तो था मगर उससे मिट्टी में प्राण नहीं पड़ते थे, बल्कि बाढ़ आकर गांवों को डुबो देती थी, उपजाऊ मिट्टी को बहा ले जाती थी। तब ऐसी दुनिया में जहां पेड़ नहीं रह गए थे, वहां बरसात के बादलों ने भी आना बंद कर दिया। हरे भरे चरागाह धूल और रेत बनकर रह गए। देश में सिर्फ भूख थी, प्यास थी। उन्हीं देशों से गुजरा था बूढ़े कदमों का लड़खड़ाता सफर, लंबा मुश्किलों भरा सफर। रही यात्रा खूब दुनिया देख ली मेरे दोस्त, पर सत्य तुम ही से पाया। मैं तुमसे जिंदगी भर कुछ न कुछ लेता ही रहा, फिर भी कंगाल का कंगाल हूं, दुखी हूं। तुम जीवन भर दे देकर पूरे के पूरे खत्म हो गए, फिर भी संतुष्ट हो, सुखी हो, खुश हो। सच मेरे दोस्त, तुम ही से मैंने जाना है कि जो सुख देने में है वो लेने में नहीं है।